हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। दोस्तों यहाँ पूरा मौसम ख़राब हो गया दोस्तों। मैं यहाँ खाना लाया था दोस्तों। हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। दोस्तों ये वीडियो जब जुलाई 2022 का वीडियो है, जब हम लोग अपने खेत में धान की रोपाई कर रहे थे उस समय का वीडियो। मैं धान ला रहा था, ये कैरेट है ना, इसमें मैं धान ला रहा था। अभी खाना खाने के लिए घर जा रहे हैं। इसमें किसी भी प्रकार का म्यूज़िक नहीं डाला हूँ दोस्तों, इसलिए कि ये पूरा नेचुरल का आवाज़ है जो आप लोगों को एकदम अच्छा लग रहा होगा, है ना। इसमें पानी गिरता हुआ दिखाई दे रहा है, ये पूरा नेचुरली है। यहाँ महिलाएं रोपाई करते हुए